हेलो नमस्कार दोस्तों। एजुकेशन चैंपियन में आपका स्वागत है। आज से अपन नया सेशन स्टार्ट कर रहे हैं मैथ्स का मेंसुरेशन में अपन पढ़ेंगे वर्ग। तो ये वर्ग का फर्स्ट पार्ट है और इसका अगला पार्ट भी जल्दी ही आएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। वर्ग स्क्वायर। वर्ग स्क्वायर के बारे में अपन पढ़ेंगे। इसके बेसिक फॉर्मूलेज देखते हैं अपन। तो इसके फॉर्मूलेज है वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का विकर्ण और वर्ग की परिमिति या परिमाप। तो वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है, ये इसकी भुजा होती है। यह ए बी, ये ए बी से लेके यहाँ तक ये ए भुजा होती है। ए बी, ये सी हो गया और ये डी हो गया। बी और सी तक फिर ये ए भुजा आ जाएगी और सी और डी तक ये ए भुजा आ जाएगी और ए और डी तक ये ए भुजा आ जाएगी। तो दोस्तों ए और बी जितनी लंबाई होगी इसकी, उतनी ही लंबाई बी और सी की होगी और उतनी ही लंबाई सी और डी की होगी और उतनी ही लंबाई ए और डी की होगी। तो देख लेते हैं इसका क्षेत्रफल का क्या फॉर्मूला होता है। तो इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों ए स्क्वायर या भुजा स्क्वायर, और विकर्ण का फॉर्मूला होता है दोस्तों √2 गुणा ए या ए √2, ये फॉर्मूला होता है। और अगर इसकी परिमिति की बात की जाए तो परिमिति का सूत्र होता है फोर ए या भुजा गुणा 4। ये बेसिक फॉर्मूले होते हैं वर्ग के। तो दोस्तों इनको तो अपने को याद करना पड़ेगा ही। अगर फॉर्मूले अपने को याद नहीं है तो वर्ग या आयत या ट्रायंगल कुछ भी हो, चाहे मेंसुरेशन आप नहीं सीख पाएंगे। तो देख लेते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों अपन। क्वेश्चन है दोस्तों अपने, एक वर्गाकार खेत के विकर्ण की लंबाई 20 मीटर है, खेत का क्षेत्रफल क्या होगा। अपने को क्या क्या दे रखा है इसमें दे रखा है दोस्तों विकर्ण और अपने से पूछ रहा है क्षेत्रफल। तो विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों। तो इसका फॉर्मूला होता है वर्ग का विकर्ण बराबर √2 इंटू ए। विकर्ण कितना दे रखा है 20 मीटर और फॉर्मूला होता है √2 इंटू ए। अपने को भुजा निकालनी पड़ेगी क्योंकि भुजा के बिना अपन क्षेत्रफल नहीं निकाल सकते। तो भुजा निकालने के लिए ये √2 है, ये 20 के नीचे चला जाएगा, इधरों के भाग में हो जाएगा, ये गुणा में है अभी। तो ये अपनी भुजा आ गई दोस्तों, ये वाली अपनी भुजा आ गई। अब इसका क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो वर्ग का क्षेत्रफल, इसका क्या फॉर्मूला होता है, भुजा स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है दोस्तों। तो भुजा अपने पास कितनी है 20/√2। तो लिख लेते हैं अपन 20/√2 का स्क्वायर। तो इसको खोल लेते हैं, 20 गुणा 20 √2 को 2 बार लिखेंगे। देखिए दोस्तों, अगर दो चीजों को √2 √2,
तो सेम आ जाएगा इसमें, जैसे √5 इंटू √5, तो इसमें भी 5 आ जाएगा। ये अंडर रूट हट जाता है, अगर अंडर रूट से अंडर रूट गुणा करते हैं अपन तो अंडर रूट हट जाता है। तो देखिए दोस्तों, अब काट लेते हैं इसको। 2 से 20 कटा 10 बार, और 20 को 10 से गुणा किए तो अपने पास 200 वर्ग मीटर अपना आंसर आ गया। देखो कितना सरल तरीके से अपन इस आंसर को कर दिए, क्योंकि फॉर्मूले के बगैर मेंसुरेशन कंप्लीट ही नहीं कर सकते आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। क्वेश्चन है अपने पास दोस्तों, एक वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल 1764 मीटर स्क्वायर है और इससे 4 गुना बड़े वर्गाकार मैदान की परिमिति कितनी होगी। इसमें अपने को क्षेत्रफल दे रखा है और इससे इस वर्गाकार मैदान से 4 गुना बड़े वर्गाकार मैदान की परिमिति पूछ रहा है अपने से। तो देखिए दोस्तों, करते हैं, सॉल्व करते हैं इसको। तो देखिए अपना वर्ग का क्षेत्रफल का क्या फॉर्मूला होता है, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, भुजा स्क्वायर, ये होता है। ये फॉर्मूला होता है दोस्तों। अपने से पूछ रहा, इससे 4 गुना बड़े वर्गाकार मैदान की परिमिति कितनी होगी। तो इसका क्षेत्रफल कितना, 1764। अब इसी को 4 से गुणा कर लेते हैं अपन, क्योंकि 4 गुना बड़े वर्गाकार मैदान की परिमिति पूछ रहा अपने से। तो ये कितना हो जाएगा, 16, ये हो जाएगा दोस्तों 7056 मीटर स्क्वायर। ये अपना 4 गुना बड़ा क्षेत्रफल हो गया इस वाले मैदान का, इस वाले वर्गाकार मैदान का 4 गुना हो गया अपने पास कितना, 7056 मीटर स्क्वायर। अब इसकी परिमिति पूछ रहा, तो परिमिति निकालने के लिए अपने को इसकी भुजा निकालनी पड़ेगी। भाई अपने पास तो इसका क्षेत्रफल ही आया है, तो इसकी भुजा निकालने के लिए अपन सोल्व करते हैं। क्षेत्रफल का क्या फार्मूला होता है, भुजा स्क्वायर। कितनी आ गई अपने पास, 7056। अब दोस्तों इसके 2 टुकड़े करने पड़ेंगे अपने को, क्योंकि भुजा स्क्वायर मतलब भुजा 2 बार है। इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, भुजा गुणा भुजा, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसको तोड़ते हैं अपन 7056 को 2 टुकड़ों में, तो ये हो जाएगा, देखते हैं अपन, 84 को 84 से गुणा करने पर देखिए 7000 आता है क्या, 7056 आता है क्या। तो ये दोस्तों ये आ गया 7056। तो अपनी भुजा कितनी हो गई, 84 यानी 84 मीटर अपनी भुजा हो गई। अब परिमिति निकालने के लिए परिमिति का क्या फार्मूला होता है, तो वर्ग की परिमिति बराबर 4a या 4 गुणा भुजा, ये होती है। तो अपने पास भुजा कितनी है, 84 है, और गुणा 4 से कर दो इसको, परिमिति आ जाएगी 4 चौक 16, ये 336 मीटर इसकी परिमिति आ गई। बस यही अपना आंसर है। और अगर इसकी परिमिति, इस वाले मैदान की परिमिति निकालें अपन, इस वाले मैदान की, तो इसकी परिमिति निकालते हैं। देखो अपने को 1764 के 2 टुकड़े करने पड़ेंगे, तो करते हैं। देखिए दोस्तों, तो 2 टुकड़े करने पड़े अपने को, 42 से 42 को गुणा करना पड़ेगा, जब ही 1764 आएंगे। तो अपने पास भुजा कितनी आ गई, भुजा आ गई अपने पास 42 मीटर। अब इसकी परिमिति निकालते हैं। परिमिति का क्या फॉर्मूला होता है, 4a। तो अपन 4 से 42 को गुणा कर देते हैं, 168 मीटर इसकी परिमिति आ गई।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो छोटा बना उसके लिए दिल से सॉरी, और नेक्स्ट पार्ट इसका बहुत जल्द आएगा। थैंक यू।